الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فاذكروني أذكركم ली वला वश्ुरूली वाला तकफ़ुर सद अल्लाहीम अल्लासल नाऊलामादिलजुदल करमहबि वबारिक वसलम असलात व्याद या रसूल वलीबिकया हबीबल्ला हम दो सलात के बाद इंसान के साथ जो रूहानी मसाइल होते हैं जो उसके दिल की दुनिया को बर्बाद करते हैं और उसके बातिन को उजाड़ देते हैं उनमें से एक बड़ा मसला एक बड़ी बीमारी निसीान खालिक है अल्लाह तबारक तआला को भूल जाना उसकी याद से गाफिल हो जाना निसीान खालिक का मतलब है कि अल्लाह ताला की इतात और फर्मा बरदारी को तर्क करना हकूक को फरामोश करना अल्लाह की याद से गफलत बरतना उसके जिक्र को भूल जाना दुआओं के साथ ज़्यादा दिलचस्पी ना रखना माजल्ला ये वो सारी चीज़ें हैं इसका मतलब है कि निस्याने खाली कर दिया इसने मखलूक को तो इसने याद रखा लेकिन अल्लाह तबारक का बताल की याद से उसके तज़करे से ये काफ़िल हो गया जब इंसान रब को याद करता है ना और अपने मालिक का तस्करा करता है तो उसे नसीब क्या होता है फरमा फज कुरूनी तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा मैं तुम्हारा तस्करा करूँगा हज़रत अब्दुल्ल इबिन अब्बास अल्लाह तरशाद फरमाया करते कि अल्लाह तबारक व वताल इर्शाद फरमाता है कि तुम फरमा बरदारी करके मुझे याद करो और मैं अपनी इमदाद के साथ तुम्हें याद करूँगा तुम अल्लाह तबारक का वताल याद अगर तन्हाई में करोगे तो रब करीम भी तुम्हें तन्हाई में याद करेगा और अगर तुम जमात में उसका जिक्र करोगे तो वो इससे बेहतर जमात में तुम्हारा ज़िक्र करेगा हज़रत सदर अल्ला फ़ाजल रहा फ़रमाया करते थे जिक्र की तीन किस्में एक तो जिक्र लिसानी है अपनी ज़ुबान से हर वक़्त अपने मालिक को याद करना अच्छी चीज़ देखी तो माशा नमत मिली तो अलहदुल्ल कोई मुसीबत आ गई तो इन्ना ला है व इन्ना अल है राज हर वक़्त हर जगह खाना खाने से पहले दुआ खाना खाने के बाद दुआ नींद से पहले दुआ उठते ही दुआ हर वक़्त अल्लाह की याद जिक्र लिसानी है और एक है ज़िक्र कलबी दिल से अल्लाह को याद करना हमारे ऊपर रब ताला की जो नमतें हैं जो बग़ैर हमें मुशक्कत के मिली हैं उनका एहसास करना ये ज़िक्र कलबी है मालिक करीम ने बहुत सारी गलतियों के बावजूद जो हमें सज़ा नहीं दी इसका एहसास पैदा करना ये जिक्र कल्बी है अल्लाह की नमतों में गौर करना अल्लाह की निशानियों में गौर करना ये जिक्र कल्बी, है और जिक्र बिल जवारे, ये जिक्र है कि इंसान के आज़ा अल्लाह के अल्ला इतात में मशगूल हों वो हज करे वो नमाज पढ़े वो इबादत करे वो सफ़र करे वो दीन की खिदमत करे तीनों तरीक़ों से अपने रब को याद करे लेकिन कभी अल्लाह की याद से गाफिल ना हो हमारा अब ये हाल हो गया है कि मुसीबत में भी अब यादें खुदा हमको नहीं आती दुआ मुंह से ना निकली बस जेबों से अर्जियाँ ही निकली हम देखते इतने मेरे ताल्लुक हैं इतने मेरे वबस्तगान हैं इतना मेरा लोगों के साथ उठना बैठना है मेरी मुश्किल हल हो जाएंगी हमें अल्लाह तबारक वाल की तरफ अपना रुजू करना चाहिए हमें अपने रब को याद करना चाहिए हर वक़्त अपने मालिक का तस्करा हमारी ज़ुबानों पर होना चाहिए हमें हर वक्त भरोसा अपने रब करीम पर करना चाहिए कुरान मजीद में अल्लाह तबारक वाली ने उन लोगों का भी तस्करा किया है जिन्होंने खाया अल्लाह का पर अल्लाह को भुला दिया रहे रब की जमीन पर पर रब को भुला दिया जिन्होंने माज अल्लाह अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल किया पर अल्लाह को भुला दिया रब ने औलाद दी दौलत दी जायदाद दी इज्जत दी वकार दी सांसें दिए अल्लाह तबारक व ताली ने दुनिया की हर नेमत से नवाजा पर वो अल्लाह को ही भुला गए उस खालिक की याद ही छोड़ गए उसका तذکرہ ही छोड़ गए तो अल्लाह करीम ने फरमाया ला तकुनू कल लज़िना नसुल्लाहा फअनसाहु अनफसुहु उन लोगों की तरह ना हो जाना जिन्होंने अल्लाह को भुला दिया उनकी तरह ना हो जाना जो अल्लाह को भुला बैठे फरमाया फअनसाहु अनफसुहु फिर अल्लाह ने उन्हें उनका अपना भी भुला दिया फिर वो खो गए गर्क हो गए दुनिया के झमेलों में उलझ के रह गए दुनिया के मामला फ हूँ, अल्लाह ने उन्हें उनका अपना आप भी वो खुदा फरामोश होते होते खुद फरामोश हो गए खो गए लौट के आने का रास्ता ही ना मिला इतने दुनिया के अंदर मस्त हुए कि को अल्लाक मुतकासर हता जुर्तमुलमकबिर इतने गाफिल हुए दुनिया तलाश करते करते कि कब्रों का मुंह देख लिया उन लोगों की तरह न हो जाना जिन्होंने अल्लाह को भुला दिया फिर अल्लाह ने उन्हें उनका अपना आप भी भुला दिया फरमाते यही तो लोग हैं जो नाफरमान हैं यही तो फासिक है नेकी हम पर कोई दोष कर दे उसके शुक्रिया अदा ना करें बिगड़ जाता है मां बाप कई जगहों पर अपना एहसान बतला के कहते हैं कि तू मेरी फरमा बरदारी क्यों नहीं करता उसदा अपने हकूक़ की बात करते हैं हमारे बड़े अपने हकूक़ का तस्करा करते हैं सबसे बड़ा एहसान करने वाले तो अल्लाह रसूल हैं लेकिन हमने रब रसूल को ही भुला दिया महीनों बीत जाते हैं इबादत किए हुए माज़अल्ला महीनों बीत जाते हैं तिलावत किए हुए उसकी बारगाह में हाथ नहीं उठाए दुआ के लिए इस्तार नहीं किया मेरे नबी पाक सल अल्लाह तसल् न फरमाया आप जरा इन लफ्जों का जलाल देखें इनके अंदर जो तमबी है उस तमबी को देखें तबरानी लिखते हैं कि पाक सल्लल्लाहु ताला ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक वाल इरशाद फरमाता है इब्ने आदम बेशक जब तू मुझे याद करता है तो तू मेरा शुक्र अदा करता है और जब तू मुझे भूल जाता है तो फिर तू मेरा इनकार करता है फिर तू इनकार करता है अपने रब का जब तू भूल जाता है ऐसा ना करना कभी भी अपने मालिक को न बुलाना जो दम गाफिल सो दम काफिर सानू तर्शद एहो पढ़ाया उसकी याद से इख तरब अल ना से हिसाब हम वहम फी गफ लोरी दूध अल्लाह फरमाते लोगों के तो हिसाब का वक्त करीब आ गया वो अभी भी गाफिल होके फिर रहे हैं निशान खाली कभी ना करें अपने रब को कभी ना भूलें उसकी याद हो उसका तस्करा हो उसका नाम लिया जाए उसके लिए तस्बी पड़ी जाए उसकी बारगाह में सजदे किए जाएं, अपने मालिक की बारगाह में बार बार पेश हो के कहा जाए तू ही हमारा रब है तू ही हमारा मालिक है तू ही हमें माफ़ करने वाला है तू ही दरगुजर करने वाला है उसकी बारगाह से आफियत का सवाल किया जाए अल्लाह मेरे नबी क़रीम सलाम की सारी उम्मत को अपनी याद की तोफ़ी दे और अल्लाह सब सबको गफलत से महफूज करे आखिर दावा यह अनिलहमदिल्ल रब